अस्सलाम वालेकुम प्रो पाकिस्तानीज़, मेरा नाम है अकरम और आज हम लेकर आए हैं आपके लिए Honor 9X की अनबॉक्सिंग और उसके बाद हम करेंगे इसका वाटर टेस्ट। तो वीडियो को एंड तक देखिएगा, हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल का बटन दबाएं। इस फ़ोन के बारे में मैं बताता चलूँ कि 39,000 इसकी प्राइस है। 48 मेगापिक्सल का कैमरा है, इसके अंदर 4000 mAh की बैटरी, किरण 710F और काफ़ी कुछ है। तो फ़ौरन से अनबॉक्सिंग की तरफ चलते हैं और देखते हैं कि Honor अपनी ऑडियंस को क्या प्रेजेंट कर रहा है इस फ़ोन के अंदर। जी, तो फ़ौरन से करते हैं हम इसको अनरैप। जी, तो आइए चलते हैं हम डिवाइस की तरफ। ये है जी Honor 9X। मैं इसका ये रैपर उतार लेता हूँ। तो ये है जी 6.59 इंचेस की स्क्रीन। कलर जो हमारे पास आया है वो है सफ़ायर ब्लू। बैक पे इसके ये ट्रिपल कैमरा सेटअप है जो 48 मेगापिक्सल का है। डाउन हमारे पास यहाँ पे जी स्पीकर ग्रिल है, हेडफोन जैक है, चार्जिंग पोर्ट है। एक साइड पे हमारे पास वॉल्यूम रॉकर्स और पावर बटन है, जबकि दूसरी तरफ बटन लेस है। फ्रंट और बैक दोनों ग्लास हैं और सेंटर में एल्युमिनियम का फ्रेम यूज़ किया गया है। तो हम डिवाइस को ऑन करते हैं और सेटअप करते हैं। जी, तो डिवाइस हो चुकी है हमारे पास ऑन। और अगर हम बात करें इस फ़ोन के वेरिएंट की, तो ये है 6GB 128GB के साथ और इसमें प्रोसेसर है 710F। बैटरी इसकी 4000 mAh है। कैमरा सेटअप की अगर हम बात करें तो 48 मेगापिक्सल का प्राइमरी लेंस है, 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड है और 2 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर है। यहाँ पे फ्रंट में जो हमारे पास कैमरा है वो है जनाबे वाला मेरा पर्सनल फेवरेट मोटराइज्ड। तो हम उसको ज़रा चेक कर लेते हैं। ये वजन शशका है। अगर मैं इसको अपने कैमरा के थोड़ा और करीब करूं तो आप ये देख सकते हैं कि ये मोटराइज्ड कैमरा है इसका 16 मेगापिक्सल। थोड़ा सा स्लो मुझे लगा है कि बाहर आने में थोड़ा स्लो है। ऐप्स की अगर हम बात करें तो ऐप्स बहुत ही अच्छे रिस्पांस टाइम के साथ ओपन और क्लोज़ होती हैं। 710F एक अच्छा मिड रेंज प्रोसेसर है। और अगर हम बात करें लुक एंड फील और फर्स्ट इम्प्रेशन की, तो ये फील जो है ना लाइट वेट फील है इसकी और प्रीमियम फील देता है, क्योंकि लुक भी इसकी जो बैक पे अगर आप देखें टेक्सचर है जहाँ पे अगर लाइट हो तो एक्स बना हुआ नज़र आता है। तो ये सफ़ायर ब्लू कलर भी बहुत अच्छा है। तो सो फार सो गुड। बाकी चीज़ों के लिए मतलब रिव्यू में हम डिटेल से बात करेंगे। तो जल्दी से चलते हैं हम इस फ़ोन के वाटर टेस्ट की तरफ। तो प्रो पाकिस्तानीज़ आइए चलते हैं इस डिवाइस के वाटर टेस्ट की तरफ। इन डिवाइसेस की कोई IPS रेटिंग नहीं होती और मिड रेंज डिवाइसेस को पानी में फेंकना एज इट सेल्फ एक बेवकूफ़ी है, वो भी 3 से 4 मिनट के लिए। तो अगर ये डिवाइस 2 से 3 मिनट भी पानी का टेस्ट सर्वाइव कर लेती है तो हम इसको एक गनीमत जानेंगे। तो लेट्स मूव टू द वाटर टेस्ट। जी, तो मैं स्टॉप वॉच को शुरू करते ही इस फ़ोन के ऊपर पानी गिराऊंगा और साथ साथ बाउल को भी फिल करूँगा एंड आफ्टर दैट आई विल पुट इट इन द वाटर। फ़ोन का वाटर टेस्ट इस तरह स्टार्ट किया कि पहले 1 मिनट तक हम इसको फ्रंट और बैक पे पानी डालते रहे, तकरीबन 52 सेकंड्स तक, और उसके बाद मैंने इसको पानी में रखा। तो ये फ़ोन अभी मैं अगर आपको दिखाऊं तो बिल्कुल ठीक चल रहा है। इसका सेल्फ़ी कैमरा भी बिल्कुल बेहतरीन चल रहा है और सेल्फ़ीज़ भी अच्छी ले रहा है, बल्कि मिरर ऑन ऑफ के ऑप्शंस भी दे रहा है। और उसके अलावा अगर हम थोड़ा सा इसको हल्का सा इसके अंदर से पानी निकालें तो, और उसके बाद मैं थोड़ा साउंड की तरफ जाना चाहता हूँ। जी, तो साउंड भी इसकी बेहतरीन है।
जी, तो सरप्राइजिंगली इस फ़ोन को कुछ भी नहीं हुआ। 3 मिनट, तकरीबन 3 साढ़े 3 मिनट तक ये पानी में रहा और इसने वाटर टेस्ट को बड़े अच्छे तरीके से सर्वाइव किया। मैं पहले बता चुका हूँ कि इनकी IPS रेटिंग नहीं होती, तो डिस्पाइट ऑफ दैट इसने काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया है। तो मैंने और तलहा ने सोचा कि आज थोड़ा सा वियर्ड एक्शन करते हैं, तो हम इस माउंटेन ड्यू को इस फ़ोन के पॉपअप कैमरा के साथ ओपन करने की कोशिश करेंगे। आय हाय हाय भाईजान, ड्यू का टिन ओपन करने के बाद भी, यहाँ पे वैसे मैंने थोड़ा सा हाथ मारा है, मैं व्यूअर्स को बताता चलूँ। ड्यू का टिन ओपन करने के बाद भी भाईजान कैमरा जो है ना वो बिल्कुल बेहतरीन चल रहा है। तो प्रो पाकिस्तानीज़, ये था अनबॉक्सिंग, वाटर टेस्ट और थोड़ा सा ड्यूरेबिलिटी टेस्ट। अभी मैं इस फ़ोन के ड्रॉप टेस्ट और बाकी के रिव्यूज़ करूँगा। फॉर दैट स्टे ट्यून्ड विद प्रो पाकिस्तानी। हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। थैंक यू सो मच।